मम्मी एक गिलास पानी ले आना। ये लो जुकाम की दवा। लेकिन मुझे जुकाम नहीं है। तो फिर खांसी होगी। अरे मुझे खांसी भी नहीं है। तो फिर पक्का बुखार होगा। अरे मम्मी मुझे खांसी जुकाम बुखार कुछ भी नहीं है। तो जब कुछ भी नहीं है तो एक गिलास पानी लेके पी नहीं सकती थी?